अब आ जाते हैं एक विशेष दवा। अभी पीछे कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि हमारे चाचा जी जो हैं खांसी से बेहद परेशान हैं, बेहद ही ज्यादा परेशान हैं। प्रचंड खांसी तथा औरम मयूर, होम्योपैथी की एक दवा है जिसका नाम है औरम मयूर। प्रचंड खांसी और औरम मयूर। एक सेमिनार में डॉक्टर पेन ने कहा, डॉक्टर हैनमन ने क्रॉनिक डिजीज पुस्तक में लिखा है कि प्रचंड खांसी में जो बिस्तर पे जाते ही शाम को उठ खड़ी होती है, औरम मयूर बहुत उत्तम औषधि है। डॉक्टर पेन एक रोगी का वर्णन करते हुए लिखते हैं, उसे प्रतिदिन भयंकर खांसी उठती थी, गला रूंध जाता था। इस दौरान रोगी बोल भी नहीं सकता था। खांसी का आक्रमण प्रतिदिन शाम 6 बजे सायंकाल हो जाती थी। आक्रमण के दौरान मुंह में सलाइवा भर जाता था। इस रोगी को अनेक दवाएं दी गई, किसी से लाभ नहीं हुआ। शाम को प्रचंड खांसी जिसमें मुंह सलाइवा से भर जाए और इस की लक्षण पर औरम मयूर देने से खांसी चली गई और रोगी ठीक हो गया। ठीक है, ये तो है होम्योपैथी का ज्ञान। अब इसे हम धातु स्रावित जल में कैसे बदलें। औरम होम्योपैथी में सोने से बनती है और धातु स्रावित हमारा सोना। ठीक है, सोने को तपाया हुआ, सोने का तपाया हुआ जो सोने की कोई चीज है उसे तपाएं और बहुत ही थोड़े पानी में, ज्यादा पानी में नहीं, बहुत ही थोड़े पानी में बुझाएं, कम से कम 21 बार। और उस पानी में एक चुटकी नमक मिलाकर वो पानी सिप सिप पिला दें।